और इधर मुल्क में मानसून बारिशों से दरियाए चनाब और रावी से मुंसलिक नदी नालों में तुगयानी का खदशा। मानसून बारिशों से दरियाए चनाब और रावी से मुंसलिक नदी नालों में तुगयानी का खदशा है। सूबाई डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी PDMA के मुताबिक रवां साल मानसून सीजन के दौरान आसमानी बिजली और बोसीदा इमारतों के गिरने के बायस 55 शहरी जाँ बहक और 145 जख्मी हुए। तर्जमान PDMA का कहना है कि मानसून बारिशों से दरियाओं, डैम्स और नदी नालों में पानी की सतह में इजाफा होने लगा। 13 अगस्त तक दरियाए चनाब और रावी से मुंसलिक नदी नालों में तुगयानी का खदशा है। तर्जमान ने बताया कि दरियाए सिंध में चश्मा और टोंसा के मुकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है, जबकि तरबेला और कालाबाग के मुकाम पर निचले दर्जे की सैलाबी सूरत हाल है। ताहम मुमकिन सैलाबी खतरे के पेश नज़र तमाम तर इंतजाम मुकम्मल हैं।